वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एडवांस योग बाय पारसमल दुग्गड़। सभी व्यूअर्स को मेरा आत्मीय भाव से सादर जय जिनेंद्र, सादर नमस्कार। आज हम हमारे इस चैनल पर खराटे का स्पेशल वीडियो अपलोड करने जा रहे हैं। खराटे वाला हर व्यक्ति जो खराटा लेता है वह चैन की नींद सोता है और अपने बाजू वालों को मजबूर करता है, भैया बाजू में दूर जाके सो जाए, अलग कमरे में जाकर सो जा। तो आइए खराटों की बीमारी से, स्नोरिंग से छुटकारा पाने के लिए कुछ प्रयोग बता रहा हूँ मैं आपको। स्नोरिंग क्यों होते हैं, खराटे क्यों आते हैं, इसके कई कारण है। डाइजेस्टिव सिस्टम बरोबर नहीं होना, पाचन क्रिया का व्यवस्थित नहीं होना, हाई ब्लड प्रेशर, हार्ट की तकलीफ होना और नाक की हड्डी बढ़ जाना या मांस का बढ़ जाना, मुंह से सांस लेना, ऐसे कई कारण है। आइए उन सभी से छुटकारा पाने के लिए सबसे पहले हम आते हैं हमारे रसोई घर में। हमारे रसोई घर में एक बीमारी का इलाज होता है। रात को सोने से पहले आधा घंटा पहले 1 गिलास गर्म दूध लीजिए, उसमें 2 चम्मच हल्दी डालकर पी लीजिए। इससे खराटे में अच्छी राहत मिलती है। शाम को सोने से पहले, इसके बाद दोनों में से एक करें, गर्म पानी में 1 चम्मच शहद मिलाकर पी लीजिए। इससे खराटों में अच्छी राहत मिलती है। इसके अलावा हम खराटों के लिए कर सकते हैं सिंहासन। पहले वज्रासन में बैठना है आपको और सिंह की तरह दहाड़ना है। घुटनों में फासला, दोनों हथेलियां बीच में टिकाएं, सांस भरें, सिंह की तरह दहाड़ लगाएंगे। स्टार्ट। एक बार और भरे श्वास। गले की मालिश करें 3 से 5 बार, 10 बार, दिन में 2-3 बार आप कर सकते हैं। इससे खराटों में अच्छी राहत मिलती है। इसके अलावा महाप्राण ध्वनि, भंवरे की तरह गुंजार करने से भी खराटों में राहत मिलती है। फर्स्ट फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के अग्रभाग से लगाएं, आंखें कोमलता से बंद, महाप्राण ध्वनि, भरे श्वास। भरे श्वास। इस तरह 10-10 बार सुबह शाम ये ध्वनि कर सकते हैं। इसके अलावा उज्जयी प्राणायाम खराटों के लिए बेहतरीन है। चित्त को कंठ के मध्य भाग पर केंद्रित करना है। गले में ये गड्ढा, उसको संकुचित करते हुए श्वास भरेंगे। जीवा के अग्रभाग को तालु से लगाएंगे तो यहाँ श्वास स्वर यंत्र से टकराएगा। उसकी आवाज को कानों में सुनना है। यस। ये धीमी आवाज आती है, आप बड़ी आवाज भी निकाल सकते हैं गले से, कबूतर की आवाज इस तरह। इससे भी खराटे में राहत मिलती है। आप रिपीट करिए, 5 बार करिए, 10 बार करिए, धीरे धीरे अभ्यास से आगे बढ़िए। इसके अलावा गले से मधुर आ की आवाज निकालेंगे, उससे भी अच्छी राहत मिलती है। श्वास भरें, 3 या 4 उंगलियां दर में रखिए, गले से आ की आवाज। इस तरह कई बार ध्वनि निकाल सकते हैं। इसके अलावा गला रोगनाशक मुद्रा भी बहुत अच्छी है, जिससे खराटे में राहत मिलती है। श्वास भरें, श्वास को भीतर रोकें, जालंधर बंद लगाएं, नाक बंद, और कुछ निगलने का प्रयास करें, कुछ घटकने का प्रयास करें। इस तरह देखिए आप। इस तरह निकलेंगे तो इसमें आराम मिलता है। 2 बार 5 बार रिपीट कर सकते हैं। अगर नहीं जमे तो आप पहले सलाइवा निकलिए। गुजराती में बहुत सुंदर कहते हैं, पानी ना घूंटड़ा गले उतारवाना।
ये सब प्रयोग करने से आपको खराटे में अच्छी राहत मिल सकती है। इसके अलावा मत्स्यासन कर सकते हैं। पीठ के बल लेटेंगे, पद्मासन लगाकर दोनों हथेलियां सिर के पास रखेंगे, चोटी का स्थान जमीन से टच करेंगे और दोनों हाथों से हम पैर के अंगूठों को पकड़ेंगे। ये सब प्रयोग करने से खराटों में अच्छी राहत मिलती है। प्रयोग करें और खराटों से छुटकारा पाएं। हमारे सभी व्यूअर्स से विनम्र अनुरोध है, जन जन तक इन वीडियो को पहुंचाने के लिए अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाना ना भूलें, जिससे आपको नित्य नए वीडियो की सूचना मिल सके। ओम अरहम।